दोस्तों, सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको क्या लगता है कि मछलियाँ खांस या फिर छींक मार सकती है। और अगर आपका आंसर नो है तो आप ये जानकर हैरान होगे कि मछलियाँ हम इंसानों की तरह खांस सकती है, और वो तब खांसती है जब उनके गिल्स या फिर गलफड़ों में कुछ चीज अटक जाती है, जिससे उन्हें सांस लेने में दिक्कत आती है, क्योंकि कुछ चीज फंसने के कारण वो पानी में अच्छे से ब्रीथ नहीं कर पाती। पर मछलियाँ कभी छींक नहीं सकती, क्योंकि हम इंसानों को छींक तब आती है जब हमारे नेजल कैविटी में कोई डस्ट पार्टिकल अड़ता है। पर मछलियाँ तो अपने गिल्स से ऑक्सीजन लेती है, और ये डायरेक्ट प्रोसेस होता है, जिस करके मछलियाँ कभी हम इंसानों की तरह छींक नहीं सकती।